हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शिवानी। स्वागत है आपका शिवानी की रसोई में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए तुलसी के काढ़े की रेसिपी लाई हूं। आजकल मौसम चेंज हो रहा है, तो जिसकी वजह से सर्दी जुकाम सबको हो रहा है, तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। और अगर इस काढ़े से आपकी सर्दी जुकाम दूर होती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को दबाइएगा और लाइक का बटन दबाना नहीं भूलिएगा। और अगर ये काढ़ा आपको नहीं पसंद आए तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या क्या चाहिए वो मैं आपको बताती हूँ। काढ़ा बनाने के लिए यहाँ पे मैं बहुत कम चीज़ों का यूज़ की हूँ। सबसे पहले यहाँ पे मैं ली हूँ तुलसी के फ्रेश पत्ते, 6 से 7 लौंग ली हूँ। यहाँ पे मैं आधा चम्मच छोटी चम्मच से हल्दी पाउडर, आधा चम्मच छोटी चम्मच से नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालें। और यहाँ पे आधा इंच में अदरक घस ली हूँ और 1 कप पानी। तो चलिए अब हम काढ़ा बनाना शुरू करते हैं। अब मैं यहाँ पे एक बर्तन चढ़ा दी हूँ और उसके बाद मैं गैस को ऑन कर लेती हूँ। अब ये जब बर्तन हमारा गर्म हो जाएगा थोड़ा सा, तब हम इसमें पानी डालेंगे। देखिए बर्तन गर्म हो चुका है। अब हम इसमें 1 कप पानी डाल देंगे। उसका पानी जब हल्का सा गर्म हो जाए तब हम इसमें सारे तुलसी के पत्ते ऐड कर देंगे। पानी हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें सारे तुलसी के पत्ते डाल देंगे, सारे लौंग डाल देंगे। उसके बाद हल्दी पाउडर डाल देंगे, नमक और घसी हुई आदी डाल देंगे। और हम इसे अच्छी तरह से मिला के तब तक पकाएंगे जब तक इसका पानी आधा नहीं हो जाए, जब तक इसका सारा जितना भी हम इसमें दिए हैं सब कुछ इसमें अच्छे से मिल ना जाए और इसका पानी आधा नहीं हो जाए। हम इसको ढक देंगे थोड़ी देर के लिए। हम इसको अच्छे से ढक देंगे और गैस को कम कर देंगे। इसको 2 मिनट तक ऐसे ही पकने देंगे, तब हम फिर खोल के देखेंगे जिसका पानी आधा हुआ या नहीं। ये देखिए, हम 2 मिनट में इसको उघाड़ के देख लेते हैं, कवर हटा के जो ये कितना हुआ है। ये देखिए इसका कलर आना शुरू हो चुका है, ये आप देख सकते हैं। और इसे हम 2 मिनट और पकाएंगे। अब हम इसे ढकेंगे नहीं, ऐसे ही 2 मिनट पकाएंगे ताकि जितना भी तुलसी का रस हो सारा इसमें मिल जाए। अभी मौसम चेंज हुआ है तो सर्दी जुकाम सबको हो जाता है, तो आप इसे अपने घर में ज़रूर ट्राई करें इस काढ़े को। इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। इसे आप सुबह शाम थोड़े थोड़े करके पिए, आपका सर्दी खांसी 2-3 दिन में गायब हो जाएगा। ये देखिए लगभग 2 मिनट हो चुका है। अब ये बनके रेडी है। अब हम इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे। ये देखिए काढ़ा बनके हमारा रेडी है। अब हम इसे एक गिलास में छान लेंगे। ये देखिए ये आधा हो चुका है। मैं भर के पानी दी थी, ये आधा हो चुका है। आप तब तक पकाए जब तक ये आधा ना हो। ये आप सर्दी खांसी में ज़रूर पिएं सुबह शाम, तो आपका 2-3 दिन में सर्दी खांसी दूर हो जाएगा। तो अगर ये रेसिपी आपको मेरी अच्छी लगे तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा और लाइक का बटन दबाना नहीं भूलिएगा। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को दबा दे और ये रेसिपी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों और रिलेटिव में, ताकि उनकी भी सर्दी खांसी दूर हो सके। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर से लाऊंगी, तब तक के लिए बाय।